ऑब्वियसली ये अच्छा बज रहा है क्योंकि ये भी कम नहीं बज रहा है। देखो सब काफी खुश हो गया। देखो बहुत अच्छा बज रहा है, लेकिन ये बहुत अच्छा बज रहा है। ओरिजिनल होता है 3,60,65,000 का पियर है और ये 1,20,30,000 1.5 लाख का है। क्या बोलूं। देखो आज मेरा दुकान में यहाँ पर देखो किशोर साउंड कैबिनेट फर्स्ट टाइम ओरिजिनल RCF का SDL20 ओरिजिनल RCF का SDL20 और हम लोग जो इम्पोर्टेड लाए हैं SDL20 उसको कम कस्टमर देखो एक भाई साहब ओरिजिनल लेके आए हैं। यहाँ पर देखो इतने सारे कस्टमर आके लेके आए हैं। यहाँ पर देखो ये भैया का SDL ओरिजिनल है। कंपेयर करके देख रहे हैं, मैं पीछे का लुक्स दिखा रहा हूँ। ये ओरिजिनल देखो यहाँ पर 4 नंबर उनका लाइनरी SDL20 का यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो ठीक है। और देखो SDL में हॉलोग्राम होता है ओरिजिनल में, यहाँ पर देख सकते हो। मेरा में ऐसा कुछ भी नहीं है, खाली SDL लिखा है और हॉलोग्राम नहीं है। देखो इसीलिए मैं सीधा बोलता हूँ। अभी तुरंत इसको साउंड चेक करके ओरिजिनल SDL20 RCF का है और ये मेरा वाला है। ठीक है, एक तो ये 100% यही अच्छा बजेगा, ये सब मालूम है इसको। चलो आप बजाओ भाई, दोनों अलग अलग। एक एक करके बजाएंगे, पहले ये बजाएंगे फिर ये बजाएंगे, मालूम है आप। देखो भाई सेम है, दोनों अच्छा बज रहा है। ऑब्वियसली आपको ऑब्वियसली ये अच्छा बज रहा है क्योंकि ये भी कम नहीं बज रहा है। देखो सब काफी खुश हो गया। देखो बहुत अच्छा बज रहा है, लेकिन ये बहुत अच्छा बज रहा है। ओरिजिनल होता है 3,60,65,000 का पियर है और ये 1,20,30,000 1.5 लाख का है। क्या बोलूं। ठीक है भाई, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, फॉलो करो, सब्सक्राइब करो, कुछ भी करो। किशोर भाई को वायरल करो। കൊലുസല്ലേ കുറുകും കുയിലല്ലേ മാരനു മയിലല്ലേ ജിയ ജലേ ജാ ജലേ നैनो तले धुआं चले